ਸਸਿਕਾਲ ਜੀ ਨਿਊਜ਼ ਏਸ਼ੀਆ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਕੁਲਵੰਤ ਸਿੰਘ। ਸਿਹਤ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੱਜ ਚਾਰ ਦਿੱਗਜ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੁੱਦਾ ਵੀ ਅਜਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ, ਕਿਉਂਕਿ 10 ਕਰੋੜ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ ਤੇ ਬੰਦੇ 4 ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਬਿਮਾਰੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਦੇਖਦੇ ਖਤਮ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। 10 ਕਰੋੜ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਬੰਦੇ 4 ਕੀ ਠੀਕ ਕਰ ਪਾਉਣਗੇ, ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਕੋਲੋਂ ਸਵਾਗਤ ਦਾ ਜਵਾਬ ਲਵਾਂਗਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਧੰਨਵਾਦ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਨਮਸਕਾਰ ਸਰ। ਧੰਨਵਾਦ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਹਿਬ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾਂਗੇ ਡਾਕਟਰ ਵਿਸ਼ਵ ਰੂਪ ਰਾਏ ਚੌਧਰੀ ਤੋਂ। ਡਾਕਟਰ ਵਿਸ਼ਵ ਰੂਪ ਰਾਏ ਚੌਧਰੀ ਨੇ ਡਾਇਬਟੀਜ਼ ਯਾਨੀ ਕਿ ਸ਼ੂਗਰ ਦੇ ਉੱਤੇ PhD ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਆ ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੋਊਗਾ ਕਿ 10 ਕਰੋੜ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸ਼ੂਗਰ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਪੀੜਿਤ ਨੇ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਅੰਗ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਪਿਆ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੁਛ ਲੌਸ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੁਛ ਲੌਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਮੌਤ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਲਟਕ ਰਹੀ ਹੈ, 4 ਬੰਦੇ ਰਲ ਕੇ ਠੀਕ ਕਰ ਦੋਗੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ? 4 ਬੰਦੇ ਰੱਖ ਕੇ ਰਲ ਕੇ ਠੀਕ ਕਰ ਲੂਗੇ? देखिए, ठीक तो आपको खुद को ही होना पड़ेगा। हम बता देंगे आपको कैसे ठीक हो जाएगा। ठीक होने में 2-3 दिन का समय लगता है, राइट। डायबिटीज़ कोई बीमारी तो है नहीं, डेफिनेट डिफाइंड एज ए मेडिकल कंडीशन, नॉट ए डिजीज़, राइट। और डायबिटीज़ का मतलब आपके ब्लड में थोड़ा शुगर ज़्यादा है, वो जितना एक्सेस है उसको हटा देना है। उसके लिए आपको बस इतना ही करना है कि दो ही बातें करनी है कि 12 बजे तक आप पेट भर के फल खा लो और लंच और डिनर से पहले ढेर सारा सलाद खा लो। ढेर सारा मतलब कम से कम 300-400 ग्राम 500 ग्राम खा लो। इतना करते ही यही आपकी बॉडी की मेडिसिन है। द मोमेंट यू स्टार्ट डूइंग इट, पहले 3 दिन के अंदर ही आपका ब्लड शुगर ड्रॉप होगा। इट विल फोर्स यू टू स्टॉप दैट मेडिसिन, दवाई को बंद करना मजबूरी हो जाएगी। और अगर इंसुलिन ले रहे तो उसको 50% तक टेपर डाउन करना मजबूरी हो जाएगी इन द फर्स्ट 3 डेज इटसेल्फ। और हर दिन आप पहले दिन से बेहतर होते जाएंगे। तो इतना सिंपल बात है, बस आपको ये करना है कि आपको लोगों तक पहुँचाना है। हम 4 मिलकर आप तक पहुँचा दिया न्यूज़ एशिया प्राइम एशिया तक, अब आप लोगों तक पहुंचाएंगे, आप जो सुन रहे हैं, इतना ही करना है तो ये तो हो जाएगा मेरे ख्याल से। अचारे जी, डॉक्टर साहब ने बड़े तरीके दे नाल जिहड़ा समझाता भी असीं इदां इदां करके दसांगे ते तुसीं लोकां दे तक तक गल पहुँचाओगे, पर इहदे बावजूद भी जिहड़े लोक ने उह सुणन नूं तैयार हो जाणगे? क्योंकि इक बड़े चिर तों जिहड़ी है एलोपैथी ने जकड़ रख्या दिमाग ते उह आपणे तों बाहर सोचण नहीं दे रही, कि ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨਗੇ ਲੋਕ? ਸੁਣਨਾ ਪਏਗਾ, ਹੋਰ ਕਰਨਗੇ ਕੀ? ਹੋਰ ਚਾਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੂਗਰ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਗੋਲੀ ਖਾਓ, BP ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਗੋਲੀ ਖਾਓ, ਥਾਇਰਾਇਡ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਭਰ ਗੋਲੀ ਖਾਓ, ਫਿਰ ਕਿਡਨੀ ਫੇਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਲੀਵਰ ਫੇਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੈਂਸਰ ਹੁੰਦਾ, ਕਿੰਨੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸ਼ੂਗਰ ਠੀਕ ਕਰਨ ਦਾ, ਉਹੀ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਸਾਰੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਠੀਕ ਕਰਨ ਦਾ। ਬਸ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਦਿੱਗਜ ਖੜ੍ਹੇ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਇਹ ਟੀਮ ਖੜ੍ਹੀ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਇਹ ਟੀਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਮੈਡੀਸਨ ਪਲਾਂਟ ਨਾਲ ਲੈਣਾ, ਗੇਹੂੰ ਚਾਵਲ ਦਾ ਆਲਟਰਨੇਟ ਕੀ ਲੈਣਾ, ਪਰਹੇਜ਼ ਕੀ ਕਰਨੇ ਹੈ, ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਕੀ ਹੋਣਾ, ਆਯੁਰਵੇਦ ਦੱਸਦਾ ਚਬਾ ਚਬਾ ਕੇ ਖਾਓ, ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹੀ ਦੱਸਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਸਾਡੇ ਸ਼ਾਸਤਰਾਂ 'ਚ ਵਰਣਿਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟ ਵਾਲਾ ਇਲਾਜ, ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਤਰੀਕਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਐਲੋਪੈਥੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਦਵਾਈਆਂ ਖਾਂਦੇ ਹੋ, ਉਹਦੇ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟ ਕੌਣ ਭੁਗਤਦਾ? ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੂਗਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸ਼ੂਗਰ ਹੈ, ਹੁਣ ਸ਼ੂਗਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਬਾਅਦ BP ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਕੇ ਪੈਨ ਭਰਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਕਿਡਨੀ ਫੇਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਲੀਵਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਆਪਾਂ ਇਸ ਚੱਕਰ ਵਿਊ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਪਾਉਂਦੇ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਸਭ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ, ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਹਿਮਸ ਨਾਮ ਤੋਂ ਹਸਪੀਟਲ ਅਤੇ ਕਲੀਨਿਕ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਹੈ ਕਿ ਪੂਰੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਇਹ ਮੁਹਿੰਮ ਨੂੰ ਫੈਲਾਉਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਘਰ ਘਰ ਤੱਕ ਆਪਾਂ ਆਯੁਰਵੇਦ ਨੈਚੁਰੋਪੈਥੀ ਦੇ ਖਾਣ ਪਾਣ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਪਹੁੰਚਾਉਣੇ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਬਿਨਾਂ ਐਲੋਪੈਥੀ ਦਵਾਈਆਂ ਦੇ, ਬਿਨਾਂ ਕੈਮੀਕਲ ਵਾਲੀ ਦਵਾਈਆਂ ਦੇ, ਘੱਟ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟ ਨਾਲ ਜਾਂ ਬਿਨਾਂ ਸਾਈਡ ਇਫੈਕਟ ਤੋਂ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਡਾਕਟਰ ਉਤੇਸ਼ ਪਾਂਡੇ, ਬਹੁਤ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਵੜਿਆ ਹੋਇਆ ਵੀ ਐਲੋਪੈਥੀ ਨਹੀਂ ਲਊਂਗਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਊਂਗਾ। ਡਾਕਟਰ ਵਿਸ਼ਵ ਰੂਪ ਰਾਏ ਚੌਧਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਦਵਾਈ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਜੇ ਠੀਕ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਦਿਖਾਓ ਕੋਈ ਬੰਦਾ। ਦਵਾਈ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਦਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਬੰਦੇ ਕਿਉਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਦਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸਿਮਟਮ ਦਵਾ ਦਿੰਦੀ ਆ, ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਅਲੱਗ, ਮੈਂ ਜਦ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਵਿਚਾਰ ਲੈ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਹੋ ਹਰ ਵਾਰ, ਔਰ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿ ਅਲੱਗ ਵਿਚਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਅਕਸਰ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਭੁੱਖੇ ਰਹੋ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਠੀਕ ਕਰ ਲਓਗੇ, ਅਤੇ ਸ਼ੂਗਰ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਭੁੱਖ ਵਧਾਉਂਦੀ ਹੈ ਅੰਦਰ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਮੰਨਣਗੇ ਲੋਕ? ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ ਐਵੋਲਿਊਸ਼ਨ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੋਤੀ ਹੈ ਡੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ। मैं इसको डेवोल्यूशन बोलूँगा, एवोल्यूशन नहीं है। आप देखिए ना, 70-80% लोग बीमार हैं, ऐसा कभी इतिहास में नहीं था। तो क्या ऐसी बात 100-150 साल में हो गई है? प्रोसेस्ड फूड,
मार्केट में आ गया और हम उसी को खाना समझ बैठे हैं। अगर सिर्फ इतनी सी बात ये समझ में आ जाए कि प्रोसेस्ड फूड खाना नहीं है, ये कोई टेस्ट वर्धक चूर्ण हो सकता है, मतलब मैं उसको डिनाई नहीं करूंगा, लेकिन ये मेन फूड मेन कोर्स मील नहीं हो सकता है। फार्म प्रोड्यूस्ड फूड ही मेन फूड है, हम यही कर रहे हैं और इसी से पेशेंट ठीक हो रहे हैं, मेरा यही बोलना है। डॉक्टर अमर सिंह आजाद, बड़े लंबे समय तो तुसी ते मैं बड़ी लोगों में कहना ना भी होका दे रहे हैं समाज में भी आ हो जो बच जो बीमारियों तो बच जो बीमारियों तो बिना दवाई तो बचो, लेकिन ये बावजूद भी सच्चाई ये है कि एक दिमाग च कीड़ा बैठा हुआ समाज के कि दवाई तो कोई दी नहीं, दवाई तो बिना मैं किवें ठीक होऊंगा। तो अज जी आप विचार चर्चा कर रहे हैं चार दिग्गजों तुसी 10 करोड़ जिहड़ियां लोगों की बीमारी आपां ने ठीक करनी है बिना दवाई तो, ये मैनू लगता लोगों के मन च हजम नहीं होनी, किवें करोगे? जी देखो, तीन तरह के मरीज आते हैं अपने को। एक तो वह मरीज ने जिन्हें अजे दवाई नहीं शुरू की, जिन्होंने हुणे हुणे पता लग्या कि मैंने शुगर है जां कोई बीपी है जां कोई ऑटोमिन बीमारी है, लेकिन दवाई नहीं खा रहे, पर्टिकुलरली एलोपैथी दवाई नहीं खा रहे। उन्होंने वास्ते तो साडा जिहड़ा सोशल मीडिया से पाया हुआ यूट्यूब चैनल से आपने वीडियो पाई ने उही बहुत ने, क्योंकि असीं सारा मैसेज जिहड़ा बड़ा ही पारदर्शी ढंग दे नाल सारा कुछ पाता उहदे उपर कि आह अगर डाइट खाओ आह मेडिसिनल प्लांट खाओ आ तुसी एक्सरसाइज करो तो ठीक हो जाओगे। तो उन्होंने वास्ते तो समझो किस कोई कोई साड़ी लोड़ भी नहीं है, उसके लिए असी जो रिकॉर्ड करना सी रिकॉर्ड करके पाया पहला होर भी पा रहे हैं। दूसरे वो मरीज ने जिहड़े थोड़ी थोड़ी दवाई खा रहे हैं, एक दवाई दो दवाई हल्की फुल्की दवाई है, वो हल्की फुल्की दवाई वालों भी आने की लोड़ नहीं है, उन्होंने भी अपने आप ही छड़ सकते हैं जां वध तों साडे कोल इक वारी आउणगे। तुसी देखिया होना कि अपने सेंटरां दे विच 70% मरीज जिहड़े मुड़ के नहीं आ रहे दोबारा, इक्को वारी आउंदे आ, इक्को वारी समझा के भेज दीदा उन्होंने, तो मुड़ के फिर आने की लोड़ नहीं पैंदी उन्होंने, वो मरीज ने जिहड़े इक्का दुक्का दवाई खांदे आ जां नहीं खांदे। हुण तीजी तरह एक मरीज आ रहे हैं वो थोड़े जिहे उलझे हुए हैं, क्योंकि अज पंजाब दे अंदर जिन्ना बीमारियों का प्रकोप है साढ़े को बहुत सारे मरीज वो आ रहे हैं जिन्होंने बहुत सारिया घट बीमारियां ने, एको ही बंद कई सारे बीमारियां ने और फिर वो कई कई दवाइया एक एक बीमारी दियां ने, तो मतलब 24-25 दवाइया वाले बंदे तो 5-5 7-7 बीमारियों वाले बंदे साढ़े को आ जाते हैं। उन्होंने लोगों वास्ते असी किसी डिफरेंट सिस्टम डिवेलप कर रहे हैं कि यहोजे सेंटर खोलने वो तो वह और डाइट गाइडेंस करने वाले कोई डाइट जे गाइड बन सकन, जिमें डॉक्टर बिश्रवाल चौधरी ने नाइस और वाइस टीम्स बनाई ने, इदा ही असी हिम्स के लैवल पर भी असी उस मॉडल में करके कॉपी तो असी वध वॉलंटियर्स तैयार कर रहे हैं जेडे कि इन्हों ड्रग्स न टेपर ऑफ करना भी सिखाएंगे। तो मेरी कोशिश यह रहेगी पर्टिकुलरली क्योंकि मैनू ये काफ़ी एक्सपीरियंस है ड्रग्स टेपर ऑफ कराने का, तो मेरी कोशिश है कि असी प्रोटोकॉल भी डिवेलप कर लेंगे जल्दी और उन्होंने एक छोटी जी बुकलैट की शक्ल च असी सोशल मीडिया से पावे कि ड्रग्स में टेपर ऑफ किदा करिए अपने आप भी। तो वो जो मरीज ने उन्होंने वास्ते थोड़ी जी जरूर दिक्कत है, वो वास्ते भी असं वो टीम तैयार कर रहे हैं। असं चार जड़े हैं वो चार ना समझो, इन्हों की जमैट्रिकल प्रोग्रेशन होनी है, तो साढ़े वर्गे बंदे जड़े ने आने वाले साल के अंदर उनकी गिनती असं बहुत ज़्यादा कर लेंगे और सौ जो असं बोलेंगे उही उदा ही बोलेंगे। तो इस करके इदा असी मैं समझना कि आने वाले आप एक नहीं वो दो दहाके ला लो, दो दहाकों से नक्शा जो साढ़े पंजाब का और साढ़े हिंदुस्तान का बिल्कुल वक्रा होगा। डॉक्टर विष्णु राय चौधरी कहीं आप दोबारा आने, डॉक्टर साहब तुम लंबे समय के उत्तों तुम एक जो मिशन छेड़ रखे कि बिना दवाई तो आप सारे ठीक करना है, लेकिन ये बावजूद भी सच्चाई ये हैगी है कि आप उन्ना ज़्यादा पब्लिक तक पहुँच नहीं बना पाए, उन्ना ज़्यादा या पहुँच बना पाए हाँ लेकिन पब्लिक नूं समझा नहीं पाए कि बिना दवाई तो भी बंदा ठीक हो सकता है, वो कीड़ा जो दिमाग च बैठा होंदा उन्हूं किवें कढ़िया जा सकता है? देखिए सबसे पहले तो मैं थोड़ा करेक्ट कर देता हूँ, बिना दवाई के भी ठीक हो सकते हैं ऐसा नहीं, बिना दवाई के ही ठीक हो सकते हैं। ये दवाई के साथ आप बीमार ही रह सकते हैं, अब बीमार ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगा कौन सी बीमारी इसके बाद होगी वो अलग अलग हो सकता है, लेकिन दवाई के साथ सिर्फ एक चीज़ होती है बीमार और बीमार और उससे ज़्यादा बीमार। कौन सी बीमारी कौन सी दवाई ये भी क्लियर करना पड़ेगा? कोई भी दवाई ऐसी देखिए आयुर्वेदिक को तो आप दवाई ना ही माने, वो भी औषधि बोलते हैं या वो भी एक फूड का पार्ट हो गया, क्योंकि वो उसके बनाने की जो विधि आयुर्वेदिक की वो अलग है इन कंपैरिजन टू जो एलोपैथी का है। एलोपैथी जो होता है वो एक्सट्रैक्ट होता है, निकालते हैं, एक्सट्रैक्ट जब भी होता है तो दैट बिकम्स अ ड्रग, ड्रग
पेट में, अगर उसको साइंटिफिकली बात करें, वो कोई भी दवा देते हैं, ड्रग देते हैं, ड्रग जिसे बोलते हैं, तो वो पेट में एब्जॉर्ब होता है, जबकि खाना है वो डाइजेस्ट होता है। आयुर्वेद की दवाइयाँ डाइजेस्ट होती हैं, जो भी चीज़ डाइजेस्ट होंगी वो साइड इफेक्ट नहीं करेंगी, और जो भी चीज़ एब्जॉर्ब होगी, जैसे ब्रेड खाएंगे तो वो एब्जॉर्ब होगी, तो एक्चुअली वो दवाई है, ब्रेड भी दवाई की श्रेणी में रखना चाहिए उसको, बिस्किट भी पार्शली एब्जॉर्ब होगी, तो एनीथिंग जो एब्जॉर्ब होती है तो वो हमारे स्टमक के कानून के खिलाफ है, यानी कि वो बॉडी में कोई ना कोई बीमारी करेगी ही करेगी। तो आपका सवाल था कौन सी दवाई, हर दवाई, हर ड्रग, ये मैं तो ये भी बोल रहा हूँ, ब्रेड भी एक ड्रग है, रिफाइंड चीज़ें आर ड्रग्स, ड्रग की कैटेगरी में होनी चाहिए, बिकॉज वो दवाई की तरह ही बॉडी उसको मानती है, उसको एब्जॉर्ब करती है, और वो सारी चीज़ें आपको नुकसान देती हैं। तो दवाई के बिना ही नहीं, दवाई के बिना भी ठीक हो सकते हैं, नो, दवाई के बिना ही ठीक हो सकते हैं, ये दिमाग में बिठा लीजिए कि पूरे दुनिया में ऐसा कोई भी इंसान नहीं मिला मुझे, आप ढूंढिए, जो दवाई लेने के बाद ठीक हो गया हो। दवाई लेने के बाद अब देखिए, किसी को जुकाम होता है, अगर दवाई लेगा तो 7 दिन में ठीक हो जाएगा, दवाई नहीं लेगा तो 1 हफ्ते में ठीक हो जाएगा, वो ठीक होने की प्रोसेस 1 हफ्ते का ही होता है, राइट, इन दिस केस कॉन्टेक्स्ट। लेकिन उस 1 हफ्ते में कोई सोचता है मैं दवाई ले लूँ, कोई सोचता है मैं मंदिर में चला जाऊँ, कोई अलग अलग ढंग होते हैं टाइम पास करने का, बॉडी ही ठीक कर रही है, बॉडी को आप ऐसा मौका दें अपना लाइफस्टाइल एंड डाइट चेंज करके कि वो बॉडी थोड़ा ज़्यादा जल्दी ठीक कर ले, सो दैट इज़ द ओनली वे, इसके अलावा कोई तरीका है नहीं। आचार्य जी, मैं आपके पास इसके बाद में आऊँगा, तुसी दसो डॉक्टर अवधेश पांडे कि तुसी, मैं फिर उही गल करांगा कि भुखे रह के तुसी ठीक करन दी जिहड़ी पद्धति विच विश्वास रखदे हो, दवाइयां भी छड़ाने हो, तुसी कहिंदे हो भी दवाइयां छड़ दिओ, पर सब तो वड्डी गल जिहड़ी मैं जिस तरह डॉक्टर आजाद नाल भी कीती हैगी कि कीड़ा जिहड़ा दिमाग च वड़िया होया वी दवाई तां मैनूं दित्ती नहीं हैगी, उह नहीं निकलदा, ते जदों नहीं निकलदा उदों तुहाडे कोल जदों मरीज़ नाल गल कर रहे हुंदे हो वी दवाई छड़ दिओ, असीं बिना दवाई तों वी ठीक कर रहे हां, उह मनदा नहीं, उस टाइम की माहौल होंगे दिमाग दे विच भी, किद्दां मैं समझावां उहनूं ते की करां मैं, जिहड़ा इह बंदा जिहड़ा समझ जाए इहदे पल्ले किवें पाऊं। मैं तो बड़ा स्ट्रेट बोलता हूँ, आपको अगर ठीक होना है तो रास्ता आपको तय करना है, रास्ता ये वो आप चुन लीजिए आपको क्या रास्ता तय करना है। और बेसिकली अगर देखा जाए डायबिटीज़ में तो ना ब्लड का प्रॉब्लम है ना शुगर का प्रॉब्लम है, ये ब्लड शुगर प्रॉब्लम है ही नहीं, जब आप खाना खाएंगे तो ब्लड में शुगर बढ़ेगा, ये शुगर ब्लड से सेल में जा नहीं पा रहा है, इंसुलिन भी ठीक पैंक्रियास से निकल रहा है लेकिन ये ब्लड में शुगर जा नहीं पा रहा है, तो ये इंसुलिन रेजिस्टेंस है रादर देन अ ब्लड शुगर प्रॉब्लम। इंसुलिन रेजिस्टेंस को आप कैसे कम करेंगे, जो आपका प्रश्न था अब मैं उस पर आ रहा हूँ, बॉडी को 7.5 घंटे लगते हैं इंसुलिन को मेटाबोलाइज करने के लिए, अगर आप 8 घंटे का गैप दे दीजिए, फिर वही भूखा रखने वाली बात, 8 घंटे के 2 खाने के बीच में गैप दे दीजिए तो इंसुलिन स्पाइक नहीं आएगा, इंसुलिन बॉडी मेटाबोलाइज कर लेगी, इंसुलिन रेजिस्टेंस भी खत्म हो जाएगा और तभी डायबिटीज खत्म होगा। यानी कुल मिला के एक बार फिर वही भूखा रख के हमने ठीक करना है, फास्टिंग और फास्टिंग दोनों ये एक प्रूवन वे है, इनफैक्ट साइंटिफिक प्रूफ है ना, ये प्रूवन वे है। मैं दर्शकों की जानकारी हित, दर्शकों की जानकारी हित मैं दसदा हाँ एक चीज़ कि 2016 का नोबल जिहड़ा इनाम पुरस्कार जिहड़ा मिला सी वो फास्टिंग मिला सी, फास्टिंग किल्स कैंसर, दैट मीनस कि डॉक्टर साहब जिहड़े बिल्कुल सही कर रहे हैं। मैं डॉक्टर अमर सिंह आजाद वाली आना, डॉक्टर साहब बहुत सारे तजर्बे रहे ने तुहाडे, तुसीं काफ़ी पेशेंट जिहड़े ठीक भी कर चुके हो, तो आप एक वीडियो भी बनाई सी उहदे च भी तुसीं कहा सी भी जिन्ने भी पेशेंट आ रहे हैं मेरे को 100% जिहड़े शुगर वाले वो ठीक होकर जा रहे हैं, और मैं भी बहुत सारयां दी इंटरव्यू की हैगी है तुहाडे पेशेंट्स की, पर इहदे बावजूद भी तुहानूं शुगर के मरीजों को ट्रीट करन दे विच किस किस तरह दीआं प्रॉब्लम्स जिहड़ियां ने फेस करन दी आ रही है, तां कि जिहड़े आपां दर्शक देख रहे हैं जिहड़े तुहाडे तक आउणा चाहुंदे ने ते उह उस प्रॉब्लम दे पहला ही समझ जाण भी इह इदां करके आ हो रही है ते तां कि जिहड़ा उह अपना इलाज सही ढंग नाल करवा सकण। हाँ जी, शुगर दा जदों मरीज साडे कोल आ जांदा ना असीं बड़े खुश हुंदे आ, सब तो सौखा है शुगर का, तो असं कहने भी असं तो जे अद्धे सुते हुई है तो भी दस देंगे तो भी ठीक हो जाएगा, तो शुगर का इलाज जो सू शुगर की बीमारी जी कि हवा बनी हुई है पूरी दुनिया, सानू सब तो सौखी लगती है, वो सिर्फ उदो होंगी जो मल्टीपल बीमारियां होंदिया ने, शुगर भी है नाल कोई गुर्दे भी खराब हो रहे हैं, हार्ट की प्रॉब्लम भी है, बीपी भी है नाल कोई ऑटोम्यून डिजीज शुरू होगी, तो एक क्योंकि एक जिम्मे डॉट बिशरू राज चौधरी कहते होंगे अक्सर कि एक बीमारी तो बाद दूजी तो बाद तीजी आती है, एक बीमारी तो बाद भी बीमारी आती है, एक दवाइया तो बाद बीमारी आती है, बीमारी जो एक बीमारी दूजी बीमारी भी जन्म देती है तो वो जो दवाइया खा रहे वो भी बीमारी जन्म देंदियां, तो की हूँ कि एक बीमारी फिर एक बीमारी नहीं रहती मल्टीपल हो जाए,
ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਉਹ ਸਟੇਜ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਫਿਰ ਪੂਰੇ ਸਾਡੀ ਮਤਲਬ ਪੂਰੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰਾ ਪੂਰੀ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਦੰਦ ਹੀ ਨਾਲ ਠੀਕ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਲੇਕਿਨ ਠੀਕ ਸਾਰੇ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕੋਈ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮਰੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਬਸ ਟਾਈਮ ਟਾਈਮ ਗੈਪ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੋ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਤਜਰਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ 3 ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਮਰੀਜ਼ ਲਗਭਗ ਇੰਨਾ ਕੁ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਹੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਵੀ ਹਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਬਿਮਾਰੀ ਵਿਗੜੀ ਹੋਵੇ 1 ਸਾਲ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਗਰੰਟੀ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਕਿ 1 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਤੂੰ ਪੂਰਾ ਹੈਲਦੀ ਹੋਏਗਾ ਅਤੇ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤਾਂ ਲੱਗਣਗੀਆਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਦਵਾਈਆਂ ਵੀ ਛੁੱਟ ਜਾਣਗੀਆਂ ਮੁੜ ਕੇ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਬਿਮਾਰੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗੇਗੀ ਇੰਕਲੂਡਿੰਗ ਕੈਂਸਰ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਡਾਇਟ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਕੈਂਸਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਹਾਰਟ ਅਟੈਕ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਆਟੋਮਿਊਨ ਡਿਸਆਰਡਰ ਹੋਵੇ ਤੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਡਾਇਟ ਹੈ ਇਹ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਦਾਤ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਅਤੇ ਉਹ ਦਾਤਾਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਹਾਂ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾਤਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਯਾਦ ਕਰੀਏ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਸਿਸਟਮ ਆਪਾਂ ਅਡੋਪਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਨਵੇਂ ਸਿਸਟਮ ਵੱਲ ਵੱਧ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਇੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਲਥ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਭਵਿੱਖ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਲਥ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕੁੰਜੀ ਹੈ ਇਹ ਤਾਂ ਉਸ ਕੁੰਜੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਮਝੀਏ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਅਡੋਪਟ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕਲਿਆਣ ਇਸੇ 'ਚ ਹੀ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਰੂਪ ਰਾਜ ਚੌਧਰੀ ਮੈਂ ਆਚਾਰਿਆ ਜੀ ਤੋਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਾਫ਼ੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਵਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹਿਮਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣੀ ਹੈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਜ ਸ਼ੂਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸਟੇਜਿਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹੜੀ ਸਟੇਜ ਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਜਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਟੇਜ ਹੈ ਹਾਂ ਇੱਕ ਸਟੇਜ ਹੈ ਜੋ ਆਪਣਾ ਆਪਣੇ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਕੋ ਬਦਲਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹਤਾ ਹੈ ਉਹੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸਭੀ ਸਟੇਜ ਪੇ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਹਰ ਸਟੇਜ ਮੇ ਠੀਕ ਹੋਤਾ ਹੈ ਮੈਨੇ ਤੋ ਨਹੀਂ ਦੇਖਾ ਕਿ ਕੋਈ ਇੱਕ ਸਟੇਜ ਹੈ ਜਹਾਂ ਪੇ ਵੋ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਤੇ ਹੈ मतलब ये आप गारंटी के साथ कर रहे हैं कितना मर्जी खराब हो शुगर के हर बंदा ठीक हो सकता है हाँ जो टाइप 2 की बात करें तो हर बंदा ठीक हो सकता है टाइप 2 जो टाइप 1 है जिसको बोलते हैं डायबिटीज की दिक्कत लेकिन वो होता है ऑटोइम्यून डिजीज टाइप 1 उनमें 40% जो बच्चे आते हैं हमारे पास वो ठीक पूरी तरह से होते हैं 60% बच्चे आते हैं उनको वो आते ही हैं 3-4 साल के बाद 3-4 साल में जो इंसुलिन वो ले रहे थे और जो उनका लाइफस्टाइल उन्होंने नहीं बदली वो इस हद तक डैमेज हो गया कि छोटे बच्चों में क्या है वो ग्रो करते हैं लेकिन उनका पैनक्रियाज ग्रो नहीं करता है तो पैनक्रियाज अगर 100% भी काम कराने लग जाए विद द डाइट एक्सेट्रा तब भी वो उतनी प्रोडक्शन नहीं कर पाएंगे इंसुलिन की जितनी की उस ग्रोन बॉडी की को ज़रूरत है तो ऐसे बच्चों को जो 60% हो सकते हैं जो काफ़ी लंबे समय के इंसुलिन लेने के बाद आते हैं उनको फिर भी अबाउट 10% इंसुलिन यानी कि अगर वो दिन में 100 यूनिट ले रहे थे तो हमारे पास आने के बावजूद भी 10 यूनिट लेना ही पड़ता है तो ये एक आंकड़ा जो हमने देखा पिछले कुछ सालों में तो इस तरह से वो आचार्य जी बहुत सारे हस्पताल खुले हुए ने बहुत सारे सेंटर खुले हुए ने बहुत सारा हर कोई बंदा कर रहा है पर इहदे बावजूद भी तुसी जिहड़ा वह इंटीग्रेटिड मैडिकल मैडिसन का जिहड़ा वह एक सिस्टम स्टार्ट किया हैगा इको छत दे नीचे सारे ही आयुर्वेदिक एलोपैथी होम्योपैथी विच ही योगा विच ही तुसी माइंड मैनेजमेंट वाला भी करी जाने हो ये पिछे का विचार की सीगा भी क्यों ये सारे ही इकट्ठे कर दते जाण कि तुहानू अपने वाली आयुर्वेद तुसी क्योंकि आयुर्वेद के माहर हो आयुर्वेद के गुरु आचार्य हुए हो कि तुहानू अपने पद्धति के उत्ते विश्वास नहीं सी भी अपन सारे नू इकट्ठा करना पैंदा आप अगर आएंगे इस हॉस्पिटल में हॉस्पिटल एंड इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीग्रल मेडिकल साइंसेज चंडीगढ़ डेरा बसी में हॉस्पिटल है ऑन द मेन हाईवे अगर आप आते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारे कैंसर पेशेंट मिलेंगे एंड स्टेज कैंसर पेशेंट मिलेंगे एंड सिर्फ फ़र्क ये देखेंगे व्हेन यू कंपेयर दीज पेशेंट्स विद द पेशेंट इन अदर हॉस्पिटल ऑफ सिमिलर काइंड फ़र्क ये देखेंगे कि ये कंफर्टेबल है दूसरा फ़र्क ये देखेंगे कि ये आपको लगेगा नहीं कि ये पेशेंट हैं उन वो दर्द रहित हैं कि शुगर बीपी सिर्फ 7 दिन में बिना 1 रुपये की दवाई के 90% लोगों का यहाँ हिम्स हॉस्पिटल चंडीगढ़ में भर्ती होकर खाने पीने को ठीक करके रिवर्स किया जा सकता है सैकड़ों पेशेंट हो चुके हैं अगर जुबान पे लगाम है तो 3 लोगों से वास्ता नहीं पड़ेगा आपका खाने के लिए है तो डॉक्टर से वास्ता नहीं पड़ेगा बोलने के लिए है तो पुलिस और वकील से वास्ता नहीं पड़ेगा और प्रोफेशनली इन 3ों से वास्ता ना पड़े तो ज़्यादा अच्छा है दूसरा दुनिया की कोई भी ऐसी बीमारी नहीं है जो खाने पीने से हो नहीं जाती है और फिर रेगुलेट नहीं हो सकती है तो ये दोनों बातें वैसे ही चलती हैं 5 पिलर्स हैं हमारे 5 पिलर्स डाइट मेडिसिनल प्लांट्स फिजिकल एक्सरसाइज या फिजिकल वर्क माइंड मैनेजमेंट और टेकिंग द हेल्प ऑफ वेरियस पैथीज ऑल द पैथीज तो ये हम 5 पिलर्स पे काम करते हैं जब हम इन 5 पिलर्स पे काम करते हैं तो बॉडी अंदर से जब हील होने लगती है
तो थायराइड की समस्या जो अपने आप ही ठीक होने लगती है। चंडीगढ़ में भारत का पहला इंटीग्रेटेड मेडिकल साइंसेज का हॉस्पिटल शुरू किया गया है, जिसका नाम हिम्स रखा गया है। हॉस्पिटल एंड इंस्टीट्यूट ऑफ इंटीग्रेटेड मेडिकल साइंसेज, जहां एलोपैथी, आयुर्वेद, होम्योपैथी, नेचुरोपैथी सब एक ही साथ पेशेंट को ठीक करने के उद्देश्य से काम करती है सारी पैथी। इसमें डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी, डॉक्टर अमर सिंह आजाद, डॉक्टर अवधेश पांडे, आचार्य मनीष, डॉक्टर खादर फली और इन सब की पूरी नॉलेज, ट्रेनिंग और एजुकेशन को यूज किया जा रहा है। लीवर फेल हो, किडनी खराब हो, हार्ट की प्रॉब्लम हो, जोड़ों का दर्द हो, ऑटो इम्यून डिजीज हो, स्टेज 4 कैंसर हो, कोई भी ऐसी बीमारी जो डॉक्टर ने आपको लाइलाज बताई हो या आपको कोई ऑपरेशन बताया हो, तो आप इस हॉस्पिटल हिम्स में संपर्क कर सकते हैं और बीमारी की जड़ पर काम कर सकते हैं। रहना, खाना, पीना सब अरेंजमेंट है। अभी भारत में पटियाला में, जीरकपुर, चंडीगढ़, डेराबस्सी और दिल्ली में 14 क्लिनिक शुरू हो चुके हैं, जहां पर सिर्फ खाना पीना और लाइफस्टाइल को ठीक करके बीमारियों को रिवर्स करना सिखाया जाता है। और एक हॉस्पिटल डेराबस्सी जो चंडीगढ़ में है वो शुरू हो चुका है। ये सब हिम्स के नाम से काम कर रहे हैं। तो अगर आप भी किसी गंभीर बीमारी से परेशान है तो जल्द संपर्क करें हिम्स हॉस्पिटल चंडीगढ़ में। देखो, असी लोग जदों जन्म लेने हैं ना, तो आपां नूं जिहड़ी शिक्षा मिलती है, जदों आपां कोई टीवी खरीद के लैंदे आ नाल मैनुअल आंदा है, एक रिमोट भी खरीदिया नाल मैनुअल आंदा है। जदों असी जम्मे तो साडा मैनुअल कित्थे है? साडे मैनुअल ग्रंथ हैगे आ, अजकल कोई पढ़ता नहीं। मैं ग्रंथां विचों एक श्लोक दस दिंदा, आयुर्वेद दे अंदर बड़ा प्रमुख श्लोक है, चरक संहिता विच वी हैगा ते ऋग्वेद विच वी हैगा, धर्मार्थ काम मोक्षणम आरोग्यम मलमूतमम, कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये चार आपां नूं प्राप्त करने हैं पुरुषार्थ अगर आपां मोक्ष लेना है, तो यह चारों आपां नूं चाहिए है। लेकिन ता ही मिलनगे जदों जीवन आरोग्यमय होएगा। जिहड़ी पहलां तुसीं गल शुरू कीती कि 10 करोड़ लोग ते तुसीं 4 जने, ते 10 करोड़ तक साली शुगर वाले है, 10 करोड़ BP वाले अलग है, 8 करोड़ थायराइड वाले अलग है, 5 करोड़ जोड़ां दे दर्द वाले अलग है, ते अगर टोटल लावांगे तो 45 करोड़ लोग बंदे है भारत दे, जिन्हें 1.5 करोड़ लोग किडनी पेशेंट भी है जिन्हां दी किडनी फेल हुंदी है। ते किसी नूं मोक्ष भी नहीं मिलना अगर आरोग्य में ना होए। ते खाली आयुर्वेद दा डंका वजा वजा के अगर आपां कम करांगे ते सारे बंदे तां उस चीज़ नूं नहीं मनदे। असी की कीता, जो सर्दी चीज़ बेस्ट है, जो इन्हां दी बेस्ट है, इन्हां दी बेस्ट है, होम्योपैथी दी बेस्ट है, सारिआं विच्चों जो बेस्ट है, पेशेंट ठीक किवें होवे, उस करके असी हिम्स क्लीनिक ते हिम्स हॉस्पिटल शुरू किए, कि जो चीज़ होम्योपैथी की चंगी है वह उधरों चको, जो नैचुरोपैथी की चंगी है जो वह चको। इन्हां ने DIP डाइट का आविष्कार किया, DIP डाइट लोगों ने दस्या वह चक्की, नाल डॉक्टर साहब ने मिलट्स के उत्ते काम किया, इन्होंने डायग्नोसिस के उत्ते काम किया, डॉक्टर खादर वाली ने फूड के उत्ते काम किया कि मिलट्स खाओ, सारा कुछ इकट्ठा करके, मकसद सिर्फ एक कि पेशेंट जल्दी जल्दी ठीक किवें होवे, ताकि वह चंगुल तो निकले, क्योंकि घर विक जाता है, प्लाट विक जाता है, सोना वेच के लोग किडनियाँ चेंज करा रहे हैं या अपने इलाज करा रहे हैं, वह सबनों बचाने वास्ते मैं एक सूत्रधार की भूमिका निभाई, ये सबनों इकट्ठा किया कि सारी पैथियाँ इकट्ठे हो, सारे लोग भी इकट्ठे हो जो लाइक माइंडेड है, ताकि आप लड़ाई नू एक परसन की लड़ाई ना बना के एक मुहिम मिशन बना दिए कि दुनिया स्वस्थ रहनी चाहिए है, अपना डॉक्टर खुद बनना चाहिए, तो सबनों मोक्ष मिले। कदों मिलेगा? जो जीवन आरोग्यमय होएगा। मान लो एक बंदा बीमार हो गया, वो सारे पासों हार गया, भी एलोपैथी भी जाया, होर पास भी जाया, वो लभ रहा कुछ इस तरह का चीज़ लभ रहा कि जिदे जिदा की तुम ये चीज़ बोल रहे हो, ऐसा ऐसा कोई इलाज लभ रहा, वो लभदा हिम्स नूं, हिम्स नूं लभण तो बाद वो तुहाडे उत्थे पहुँच गया, अंदर वड़िया की करेगा, अंदर किवें इलाज शुरू होएगा, वो थोड़ा जा माइंड दे विच आएगा, यार मैं अंदर जाऊँगा, पता नहीं मैनूं ढा लैणगे फड़ के, मैनूं टीका ला देणगे, पता नहीं मैनूं ग्लूकोज़ ला देणगे, पता नहीं मैनूं पुट्ठा टंग देणगे, है ना, जिवें डॉक्टर साहब दी दस रहे सी बिल्कुल पैर उच्चे चक देणगे, है ना, वो की करनगे मेरे नाल, वो थोड़ा जा वो भी दस दिओ। देखो जी, जदों पेशेंट आएगा सब तो पहले असीं पेशेंट नूं समझांगे, पेशेंट की बीमारी का रूट कॉज समझांगे, वह किन्ना क बीमार है, किन्ने सालों तो दवाई खा रहा है, किन्ना क दुखी है, उस तो बाद उनका पूरा डायग्नोसिस बनाने तो बाद साडे कोल जिहड़ा प्रूवन मैथड है जिंदे नाल उनकी बीमारी तो सब तो बेस्ट तरीके नाल रिलीफ होएगा, भी किहड़े उन्हें मेडिसिन प्लांट दसने हैं, किवें दी उन्हें डाइट दसनी है, किहड़े उनके टैस्ट कराने हैं, सारा कुछ इकट्ठा करके उनका सिर्फ खान पान
ਅਤੇ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਨਾਲ ਠੀਕ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਐਲੋਪੈਥੀ ਜੁੜੀ ਹੋਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਉਹ ਟੀਕੇ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉੱਥੇ ਅਸੀਂ ਸਲਾਈਨ ਵਾਟਰ ਅਤੇ ਗਲੂਕੋਜ਼ ਦੀ ਬੋਟਲ ਚੜਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। 2018 'ਚ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਲੀਅਰਲੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਸੀ ਸਲਾਈਨ ਵਾਟਰ ਦੇ ਉੱਤਰ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਕੋਈ ਡਾਕਟਰ ਆ ਕੇ ਦੱਸ ਦੇਵੇ ਕਿ ਸਲਾਈਨ ਵਾਟਰ ਨਾਲ ਇੱਕ ਫਾਇਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ 1,00,000 ਰੁਪਏ ਦੇਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈਗਾ। ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਅੱਜ ਵੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਪਈ ਹੈ। ਉਹ ਲਏਗਾ 1,00,000 ਰੁਪਈਆ ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ? ਹਾਂ ਨਹੀਂ, ਅਭੀ ਤੱਕ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲਿਆ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਸਲਾਈਨ ਵਾਟਰ ਨਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸੋਲਟ ਹੈ ਉਹ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਿ ਕਿਡਨੀ ਫੇਲ ਪੱਕਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਹੋਸਪਿਟਲ, ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਬੋਟਲ ਜਿਹੜੀ ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਟੰਗਦੇ ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲੌਜਿਕ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 4 ਕਾਰਨ ਦਿੱਤੇ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਮੋਟੇ ਮੋਟੇ ਯਾਦ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਸਰ ਕਰੈਕਟ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਇੱਕ, ਕਿ ਬੋਤਲ ਨਾਲ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੋਸਪਿਟਲ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਹੋ ਜਾਏ, ਇੱਕ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ। ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀਗਾ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਭੱਜ ਨਾ ਜਾਏ, ਬਿੱਲ ਦੇ ਕੇ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਬੋਤਲ ਅਟੈਚ ਕਰਤੀ। ਤੀਜਾ ਆਪਸ਼ਨ ਸੀਗਾ, ਤੀਜਾ ਕੀ ਸੀ ਸਰ, ਯਾਦ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਯਾਦ ਨਹੀਂ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਦੋ ਆਪਸ਼ਨ ਮੇਜਰ ਹੈ ਜੋ ਉਹ ਐਸੇ ਨਾ। ਤੀਜਾ ਉਸਕੋ ਐਸਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੂੰ, ਮੇਰਾ ਕੁਛ ਇਲਾਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ, ਮਾਇੰਡ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਉਨਕੀ ਹੋਰ ਉਸ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਕਰਤੇ। ਹਾਂ ਨਹੀਂ, ਸਹੀ ਬਾਤ ਹੈ, ਉਹ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਤੱਕ ਉਹ ਲੱਗੇਗਾ ਨਹੀਂ ਤਬ ਤੱਕ ਮੈਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਊਂਗਾ। ਚੌਥਾ ਇਹ ਵੀ ਹੈ ਵੀ ਬਿੱਲ ਵੀ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਬਣੇ। ਬਿੱਲ ਤਾਂ ਨੈਚੁਰਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਲੈਣੇ ਆ ਤਾਂ ਕੁਛ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਥੈਰੇਪੀ ਜਾਂ ਕੁਛ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਦੇਣਾ ਪਏਗਾ ਨਾ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਕਸਦ ਸਾਡੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਣ ਦਾ ਅਤੇ ਇਹ ਹਿਮਸ ਹੋਸਪਿਟਲ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਅਤੇ ਪਟਿਆਲਾ 'ਚ ਕਲੀਨਿਕ ਖੋਲ੍ਹਣ ਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਈ ਰਾਹ ਦਿਖਾਉਣਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਵਰਗਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਕੋਰਸਿਸ ਬਣਾ ਕੇ ਪੂਰੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਵੋਲੰਟੀਅਰ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਇਲਾਕੇ, ਹਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ 'ਚ ਸ਼ੂਗਰ, BP, ਜੋੜਾਂ ਦਾ ਦਰਦ, ਲੀਵਰ ਫੇਲ, ਕਿਡਨੀ ਫੇਲ, ਜਿਹੜੀ ਵੱਡੀ ਵੱਡੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ 50-50 ਲੱਖ ਟਰਾਂਸਪਲਾਂਟ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਬੜੇ ਆਸਾਨੀ ਨਾਲ ਲੋਕ ਆਪਣਾ ਡਾਕਟਰ ਆਪ ਬਣ ਕੇ ਘਰੇ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਠੀਕ ਕਰ ਲੈਣ, ਸਿਰਫ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਖਾਣ ਪਾਣ ਦੇ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹ ਗਲੂਕੋਜ਼ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਟੀਕੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਨਰਸਾਂ ਚਾਰੇ ਦੁਆਲੇ ਘੁੰਮੀ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਨ ਚਰਿਆ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? ਇੱਕ ਮਰੀਜ਼ ਦੀ ਦਿਨ ਚਰਿਆ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆ? ਉਹਨੂੰ ਐਂ ਗਲੂਕੋਜ਼ ਲਾ ਕੇ ਪਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਦੇ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜਗ੍ਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਐਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ, ਕੋਈ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰਾ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਦੌੜ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਕੁਛ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਮਰੀਜ਼ ਤਾਂ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਵੇਰੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦਾ 6 ਵਜੇ, ਡਾਕਟਰ ਅਵਧੇਸ਼ ਪਾਂਡੇ ਜਾਂ ਮੈਂ ਜਾਂ ਵਿਸ਼ਰੂਪ ਸਰ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਜਦੋਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਉੱਥੇ ਯੋਗਾ ਟੀਚਰਸ ਨੇ, ਸਵੇਰੇ 6 ਵਜੇ ਉੱਥੇ ਯੋਗਾ ਕਲਾਸ ਅਤੇ ਪਲੱਸ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਾਲ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼, ਲਾਫਿੰਗ ਪਲੱਸ ਮਾਇੰਡ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਥੈਂਕਫੁਲ ਲੈਟਰ ਲਿਖਣ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਧੰਨੇਵਾਦੀ ਰਹੋ ਹਰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੋ, ਜਿਵੇਂ ਨਹਾਏ ਤਾਂ ਜਲ ਦੇਵਤਾ ਨੂੰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਬੋਲੋ, ਖਾਣਾ ਖਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਅਗਨੀ ਦੇਵਤਾ ਨੂੰ ਬੋਲੋ, ਐਵੇਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿਰਿਆਵਾਂ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਲੱਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂਟਲੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਪਲੱਸ ਉਸ ਮੀਟਿੰਗ 'ਚ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਠੀਕ ਹੋਏ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਆਪਣਾ ਉਹ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਵੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ 50 ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਆ ਯੋਗਾ ਕਲਾਸਿਸ ਸਵੇਰੇ, 2 ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਿਡਨੀ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ, ਡਾਇਲਸਿਸ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਉਹ ਮਾਈਕ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਬੋਲਦੇ ਨਾ ਕਿ ਮੇਰੀ ਇੰਨੀ ਵਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਇੰਨੇ ਦਿਨ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ, ਤਾਂ ਉਹ ਦੇਖ ਕੇ ਬਾਕੀ ਵੀ ਕੌਨਫੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਤਾਂ ਸਵੇਰੇ ਕਲਾਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ 12 ਵਜੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉੱਥੇ ਸਿਰਫ ਫਰੂਟਸ, ਭਿੱਗੇ ਹੋਏ ਡਰਾਈ ਫਰੂਟਸ ਅਤੇ ਸਪਰਾਊਟਸ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਸ਼ਤਾ ਹੁੰਦਾ। ਫਿਰ ਲੰਚ 'ਚ ਪਲੇਟ 2 ਹੁੰਦੀਆਂ, ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੀ ਪਲੇਟ 'ਚ ਸੈਲਡ, ਦੂਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਜ਼ਨ ਦੇ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਜੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ DIP ਡਾਇਟ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਟਸ ਦੇਣੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜੋ ਵੀ ਡਾਇਟ ਪ੍ਰਿਸਕ੍ਰਾਈਬ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਪਲੱਸ ਵਿੱਚੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਡੀਸਨ ਪਲਾਂਟਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਕਾੜੇ, ਜੋ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਕਿਡਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਲੱਗ, ਲੀਵਰ ਵਾਸਤੇ, ਮਤਲਬ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਕਾੜਾ, ਪਲੱਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਮੈਡੀਸਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਰਬਸ ਦੇ ਰੂਪੇ ਦੇਣੀ ਹੈ ਉਹ। ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਅਸੀਂ 7 ਦਿਨ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਸਿੱਖ ਜਾਏ, ਪਲੱਸ ਉਹ ਆਪਣਾ ਡਾਕਟਰ ਬਣ ਜਾਏ ਅਤੇ ਘਰੇ ਜਾ ਕੇ ਫੋਲੋ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਡਾਇਲਿਸਿਸ ਬੰਦ ਕਰ ਲਏ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਆਪਣਾ ਲੀਵਰ ਵਾਪਸ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ ਲਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਫੇਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਗਲਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਕਿਡਨੀ ਫੇਲ ਹੋ ਗਈ, ਕਿਡਨੀ ਘੱਟ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਲੀਵਰ ਫੇਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਫੇਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਘੱਟ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸ਼ਬਦਾਂ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨੂੰ ਡਰਾ ਕੇ ਉਹਦਾ ਪੈਸਾ ਲੈਣਾ, ਉਹਦਾ ਬਿੱਲ ਬਣਾਉਣਾ, ਇਟਸ ਨੋਟ, ਇਹ ਤਾਂ ਕਸਮ ਨਹੀਂ ਖਾਈ ਸੀ ਨਾ ਡਾਕਟਰ ਬੰਦੇ ਟਾਈਮ ਤਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮਾਰਕੀਟ 'ਚ ਸਫੇਦ ਕੋਟ ਦੇ ਖੂਨੀ ਲੁਟੇਰੇ ਆ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਐਵੇਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ। ਡਾਕਟਰ ਅਵਧੇਸ਼ ਪਾਂਡੇ, ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇਲਾਜ ਡਾਕਟਰ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਹੋਣਾ ਯਾਰ, ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਸਪੋਂਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਮਨ ਹਾਰ ਜਾਂਦਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਬਕ ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣਾ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਦੁਖੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆਹ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ, ਉਹ ਕੀ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਤੰਗ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ, ਡਾਕਟਰ ਠੀਕ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇੱਛਾ ਹੈਗੀ ਆ ਡਾਕਟਰ ਦੀ ਕਿ ਉਹ ਠੀਕ ਕਰਦਾ, ਬਿੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣਾ,
पेशेंट्स के दिमाग में ये भर दिया गया है कि दवा नहीं खाएंगे तो वो ठीक नहीं होंगे, तो वो पूछते भी जब आपस में बातें करते हैं तो पूछते हैं कि अच्छा ये तो इन्होंने ये दवा दिया, तुमको क्या मेडिसिन दिया गया है। तो मेडिसिन से ठीक होगा पेशेंट, ये कॉन्सेप्ट पेशेंट्स को अपने मन से हटाना पड़ेगा। बॉडी खुद ही अपने आप को ठीक करेगी, हम गाइड करेंगे और ठीक या तो बॉडी करेगी 80% और 20% जो कमी है वो डाइट करेगा। वो डाइट बॉडी को हेल्प करेगा बीमारियों को ठीक करने के लिए। सबसे द लार्जेस्ट केप्ट सीक्रेट इन मॉडर्न मेडिसिन आई थिंक इज दिस बॉडी कैन हील इटसेल्फ, दैट इज द लार्जेस्ट केप्ट सीक्रेट। डॉक्टर अमर सिंह आजाद, लास्ट क्वेश्चन तुहाडे तों कि तुसी 35 साल के करीब जी सरकारी जॉब भी की है, तो दूसरी जीडिया जी एलोपैथी के डॉक्टरेट भी की हुई है, दो एम डी भी की हुई है, पर दर्शक ये जानना चाहते हैं पर तुसी फिर भी इस ग्रुप च क्यों जुड़ गए, क्योंकि तुसी भी तो अपने वो कर सकते ना, तुसी भी तो पैसा उन्ना पैसा तुसी भी कमा सकते सीगे, तुसी इधर क्यों आके जुड़ गए भी जेडे दवाइया तो हटा रहे हैं जिद कि तुसी कम्यूनिटी मेडिसिन एम डी की हुई है। मैं जरा जब तक एलोपैथी की करता सीगा मैडिकल प्रैक्टिस, तो मेरा बहुत वड्डा दुखांत सी अंदरों जी सी, मैनू एक इच्छा उठती सी कि जड़ तो ठीक नहीं हो रही भी मैं पेशेंट को दवाई तो दे रहा पर यह तो बस कम चलाऊ है, तो वो जी अंदरों एक इच्छा सी आल्टरनेट लभण की, वो मेरी MBBS डेज तो शुरू हो गई सी, इस करके मैं कभी भी किसी दूसरी पैथी को डाउनग्रेड करके नहीं देखा। मेरे मन च प्यार सत्कार होम्योपैथी का आयुर्वेदिक का नेचुरोपैथी का शुरू तो ही बन गया सीगा, और उस करके मैं फिर अपनी प्रैक्टिस शुरू तो ही MBBS करने तो बाद नाल दी नाल ही बाकी पैथीज़ नूं भी नाल लैंदा रहा। मेरे बहुत अच्छे दोस्त रहे आयुर्वेद के लोग भी, होम्योपैथी के भी, नेचुरोपैथी के भी, और तुम हैरान होवोगे मैं एक्यूपंक्चर सीखने लई एक महीना कलकत्ते गया, एड्डी दूर उत्थे बहुत ऑड सिचुएशन च रहा और उत्थे एक्यूपंक्चर सीखिया, तो ये जी क्यूरोसिटी सी मेरी वो इस चीज़ तो निकलती सी कि जी मैं साइंस प्रैक्टिस कर रहा है, मैनू परफेक्ट नहीं सी लगती, मैनू अधूरी लगती सी, उस अधूरेपन का एहसास मैं पूरा करने वास्ते ये सारा कुछ जरा शुरू के डेज तो सीखता रहा, और सीखते सीखते अज मैं बहुत खुशी है कि जरा इन्ने साल बाद भी सही लेट सही लेकिन यहोजे लोग मिले ने, यहोजे दोस्त मिले ने, यहोजा सिस्टम समझ आया, वो परमात्मा की कृपा ही समझो, मैं नहीं समझता कि मेरी अपनी कोई परसनल अचीवमेंट है, तो परमात्मा ने यहोजे साथी मिलाए हैं कि जरा इस अल्टरनेटिव सिस्टम है जो अभी डिवेलप कर रहे हैं वो ऐसा वंडरफुल सिस्टम है, ऐसा कमाल का सिस्टम है कि ये जी पूरी की पूरी बॉडी हैल्दी हो जाती है, होल बॉडी हीलिंग ता ही कहने असं, तो पूरी की पूरी बॉडी हैल्दी हो जाती है, और हैल्दी बॉडी किसी बीमारी नहीं छड़ती, हैल्दी बॉडी के अंदर बीमारी नहीं वास कर सकती, जो बीमारी वास कर रही तो यह मतलब थोड़ी बॉडी हैल्दी नहीं है, तो जो बॉडी हैल्दी हो जाती तो बीमारी भी जी ठीक हो जाती है। जाते चार दिग्गज ने, तो चारों अपने अपने फील्ड के बहुत माहर ने, तो मैं लगता कि जाते जाते एक एक बंदे तो टिप ऑफ द इंटरव्यू तो होना चाहिए कि जाते जाते 10 करोड़ बंदे ठीक करना, अपने 10 करोड़ डॉल नाल होर ऐड करते शूगर के भी है, तो कुछ होर ऐड कर करके 45 करोड़ बनाता, जबकि 130 करोड़ जी इंडिया की आबादी हैगी, यानी अद्धा इंडिया बीमार ही हो गया, तो टिप ऑफ द इंटरव्यू जोड़ा शूगर BP तो कुछ होर बीमारियों के वास्ते की देना चाहूँ। मैं तो एक ही लाइन बोलना चाहूँगा कि मैं बोलता भी हूँ कई बार कि दवाई लेने की वजह से आप जिंदा नहीं हैं, इसको करेक्ट करते हैं, दवाई लेने के बावजूद भी आप जिंदा हैं, तो आप समझिए कि भगवान ने आपकी बॉडी को किस प्रकार बनाया होगा कि इतनी सारे जिसे मैं बोलता हूँ ड्रग, इसका आप अगर आप देखें रूपांतर करें इट मींस पॉइजन, इतना सारा पॉइजन भरने के बाद भी आप जिंदा हैं और ये वीडियो भी सुन पा रहे हैं, तो आपका बॉडी मिरेकल है, अगर ये पॉइजन नहीं लिया होता तो आप अभी से बेटर होते। क्या बात है। अच्छा आचार्य मनीष जी, टिप ऑफ द इंटरव्यू तुसी अपने अंदाज की कहोगे? मैं सिर्फ लोगों को यह कहना चाहूँगा अवेयर हो जाओ, हैल्थ इंश्योरेंस भी खरीदते हो ना तो आयुष कवर वाला खरीदो, ताकि आयुर्वेदा के हॉस्पिटल नैचुरोपैथी हॉस्पिटल थोड़ा इलाज हो सके। दूजी गल,
जिन्नी भी सरकारां या कोई भी मेरी गल सुन रहा है, कोई सरकारी कर्मचारी है, जिन्हें वध तो वध ट्वीट करो, वध तो वध मेल करो, वध तो वध यूट्यूब पे वीडियो पाओ कि सरकार जिहड़ी भी सरकारी योजना बनाती है वह एलोपैथी अस दे फेवरेबल होंदी है। आयुष्मान योजना का कार्ड है वह सारे एलोपैथी चलूगा, वह आयुर्वेद नैचुरोपैथी क्लीनिक से चलना चाहिए ताकि गरीब आदमी भी आयुर्वेद का लाभ लै सके। ये मैं तुहाडे चैनल के माध्यम डिमांड करांगा कि पब्लिक ट्वीट करे, यूट्यूब पर वीडियो पाए, फेसबुक पर मुहिम चलाई जाए कि भारत सरकार जो पैसा खर्च करती है एलोपैथी का, उनका 10% भी अगर आयुर्वेदा ते खर्च कर देना, असी किसी लोगों को बीमार ही ना होने दईए, बीमार ना होने दईए। डॉक्टर अवधेश पांडे, ये दो दिग्गजा ने तो कहता हैगा भी असी बीमार नहीं होने देवे जे आ चीज़ा हो जाए। डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी ने अपने अंदाज कहता, आचार्य मनीष ने अपने अंदाज कहता, तुसी जांदे जांदे टिप ऑफ द इंटरव्यू कि दोगे कि बीमार नहीं होने देना आपां? प्रोसेस्ड फूड की जगह अगर फार्म का फूड खाया जाए, वही फार्मेसी है, वही फार्मेसी है, सिर्फ उसका स्पेलिंग चेंज है, PHARMACY ना होके FARMACY कर लें तो डिजीजेस ठीक हो जाएंगी और ये बॉडी एम्पावर हो जाएगी अपने आप को ठीक करने के लिए। बहुत बढ़िया विचार है, एक अक्षर चेंज किया और पूरा मैंने चेंज हो गया। डॉक्टर अमर सिंह आजाद, तुसी जिहड़े ने वो खेती विरासत मिशन नाल भी जुड़े हुए हो ते डॉक्टर भी हो, लेकिन बीमारियां जिहड़ियां ने वो खेतों चो आ रही ने, पैस्टीसाइड पै रहा, होर बहुत कुछ पै रहा, तो डॉक्टर ठीक कर रहे हैं, लेकिन रूट कॉज जिहड़ी है पिछों आ रही है, फ्लो आ रहा है, तो आप उसनू ठीक करते करते कदों तक आप ठीक करते रह जाएंगे, कदों तक, जदों पिछों आना फ्लो आना बंद नहीं होएगा कदों तक? कि तुसी समझते हो जाते जाने टिप ऑफ द इंटरव्यू के कि डॉक्टर तो किसानों कट्ठे होकर चलना पेगा ता जाके ये बीमारियों के जरा देश नू या पूरे ब्रह्मांड नू मुक्त किया जा सकता? बिल्कुल, पिछले 60-70 साल तो असी बहुत वड्डा झूठ हंडा रहे हैं कि वह खेती च भी है कि कैमिकल तो बिना खेती नहीं हो सकती, वो प्रोसैसड फूड च भी है कि फूड प्रोसैस किए बिना नहीं खा सकता, वो बहुत वड्डा झूठ है। तो बहुत झूठ हंडा लिया अपने हुण, तो असी चारे जिहड़े इस सिस्टम के फ्रंटल मैन आ, असी तुहानू इह हुक्का दिंदे आ कि आओ हुण उस झूठ चों बाहर निकलीए, सच नू अपनाइए। तो सच ये है कि कुदरत नाल जुड़ के, कुदरती भोजन नाल जुड़ के, कुदरती हैबिट्स नाल जुड़ के ही तंदुरुस्त रहा जा सकता है। जिहड़ी खेती भी ठीक करिए, आपां खेती का मॉडल भी ठीक करिए, फूड का जिहड़ा सनअतीकरण है, इंडस्ट्रियलाइजेशन है फूड की, उन्हें बंद कराइए, तो कुदरत जिदा खाना दिंदी सानू उदा का अगर खाइए तो असी बिल्कुल तंदुरुस्त हो सकते हैं। ये साडा चारां दा जॉइंट मैसेज है। बहुत धन्यवाद डॉक्टर अमर सिंह आजाद तुहाडा। जांदे जांदे एक वादे दे नाल मैं इन्हां तो इजाजत लवांगा कि मेरे नाल पब्लिक दे हित दे विच तुसी इसे तरह आउंदे रहोगे ताकि मैं जो मिशन छेड़िया पब्लिक नू तंदुरुस्ती वल लैके जाण दा उस च मैं कामयाब रहां। मैं तुहाडा वादा चाहुंदा सारयां दा। बहुत बहुत धन्यवाद। बिल्कुल वादा है जी। बिल्कुल बिल्कुल तुहाडे नाल है जी। हम आपके साथ जी, तुहाडे बिल्कुल। बहुत धन्यवाद जी, बहुत धन्यवाद जी। सो ये सन चार दिग्गज सेहत की दुनिया के, आपां कह सकते हैं कि इन्हां तो बहुत दुनिया 45 करोड़ दुनिया नू ठीक करन दा इन्हां ने एक तहैया किया। सो सोच सकते हो कि एक किन्ना ही वड्डी जिहड़ी है मिशन हैगा, पर मिशन तां कामयाब होएगा जेकर तुसी सारे लोग इन्हां दा साथ दोगे। कोई लोड़ नहीं होनी, कोई किसी पासे पुन दान करन जाण दी लोड़ नहीं है, किसी पासे जाके मत्थे टेकण दी लोड़ नहीं है, गुरुद्वारे मंदरां मस्जिदां किसी पासे जाण दी लोड़ नहीं है, सिर्फ मानवता दा भला कर लईए आपां, सिर्फ मानवता नूं तंदुरुस्ती दे दईए। किसी नूं रोंदे नूं हसाया ही तां 10 कां कुछ लाइनां आउंदियां ना, जे आपां कुछ रोंदियां नूं हसा लईए ते इन्हां दा साथ दे के आपां कुछ लोकां इलाज करके बीमारा ठीक कर दिए तो असी यह समझांगे कि इस मिशन असी कामयाबी वाल लै गए, तो असी समझांगे कि इस वीडियो बनाने का मकसद भी कामयाब रहा। सो तुहानू यह गलबात किवें लगी अपनी राय सानू साडे कमेंट बॉक्स जरूर देना। जेकर वीडियो वधिया लगी है तो एक शेयर जरूर बनता है, तो शेयर जरूर कर दिओ ताकि ਇਹ ਗੱਲ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਘਰ ਘਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਮੈਸੇਜ ਘਰ ਘਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੇਗਾ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਜਾਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਸ਼ਨ ਇਹ ਚਾਰ ਦਿੱਗਜ਼ਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਤਹੀਆ ਜਿਹੜਾ ਵਿੱਢਿਆ ਮਿਸ਼ਨ ਉਸ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਨਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਅਤੇ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਿਓ। ਅਗਲੀ ਵਾਰ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਮੁੱਦੇ, ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਧੰਨਵਾਦ।